हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बमकेश। अगर आप भी यूज करते हैं वीवो T4 लाइट का फ़ोन तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। कोई भी साउंड प्रॉब्लम है, वॉल्यूम प्रॉब्लम, तो फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। यहाँ पे आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। अभी जब आप सेटिंग्स में आ जाते हो तो राइट साइड सबसे ऊपर सर्च बार है, ऊपर आप सर्च बार पे क्लिक करिए। सर्च सेटिंग करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको लिखना मोनो, MONO, मोनो लिखेंगे तो यहाँ पे आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है मोनो ऑडियो नाम से। आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करिए और मोनो ऑडियो ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद आप अपने फ़ोन में कोई म्यूजिक चला के चेक कर सकते हैं। ये जो ऑडियो बैलेंस है इसको राइट साइड करने में, लेफ़्ट साइड करने में या सेंटर में करने में, जहाँ पे आपको बेटर साउंड मिल रहा है, बढ़िया साउंड मिल रहा है, वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिएगा। इतना काम करना है। फिर इसके बाद पूरा बैक आ जाइए सेटिंग्स में। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आइएगा, एक ऑप्शन आपके फ़ोन में मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से। आप इस ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑडियो बूस्टर नाम से ऑप्शन मिलेगा। अगर ये अवेलेबल है तो यहाँ पे ऑडियो बूस्टर, जब ये बंद रहता है तो आपके फ़ोन में 100% वॉल्यूम होता है, लेकिन जब आप अपने फ़ोन में ऑडियो बूस्टर ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन का वॉल्यूम 150% हो जाता है। तो इस तरीके से वॉल्यूम प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएगी।